क्या आपको पता है कि हम अपने फ़ोन में रिंगटोन कैसे लगाएं? नहीं पता तो मैं आपके लिए बता देता हूँ। सबसे पहले हमको क्या करना होगा, अपने सेटिंग के ऑप्शन पर सिंपली क्लिक करना होगा। सेटिंग ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस खुल के आएगा। सिंपली हमको क्या करना है, यहाँ पर साउंड वर्जन पे क्लिक कर देना है। साउंड वर्जन पे क्लिक करने के बाद ये इंटरफेस खुल के आएगा। यहाँ पर देख सकते हो नीचे की साइड में स्क्रॉल करके इनकमिंग कॉल रिंगटोन, ठीक है। तो इनकमिंग कॉल रिंगटोन हमें यहाँ पे चेंज कर देनी होगी, जिससे कि इनकमिंग कॉल जो आती है वो रिंगटोन यहाँ से आप चेंज कर सकते हो, ठीक है। उसकी रिंगटोन आपकी अलग हो जाएगी, डिफरेंट, ठीक है। तो ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए फटाफट जाकर इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे कि हमारी नई नई वीडियोस की अपडेट आपके पास सबसे पहले पहुंचे।